Hello children, I hope you all are good. So today we are going to discuss chapter number 1 from your GK book and the name of the chapter is Wonder Birds. तो यहाँ पर हम क्या पढ़ने वाले हैं? बेसिकली बर्ड्स तो गिवन है तो हम बर्ड्स के बारे में ही पढ़ेंगे, लेकिन आगे एक आपको दी हुई है कैरेक्टरिस्टिक्स वंडर बर्ड्स मीन्स जिनमें अपनी एक डिफरेंट खूबी है, ऐसे कुछ फैक्ट्स जो आपको हैरान कर दें। सो उन बर्ड्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। सी बेटा, आपके चैप्टर में क्या है ये? यू हैव टू रीड द हिंट्स। ये आपको हिंट्स दिए हुए हैं, क्लूज दिए हुए हैं ना, ये आपको पढ़ने हैं। एंड देन यू हैव टू राइट द नेम ऑफ दीज बर्ड्स with the help of given clues. So let's start the chapter and read the clues one by one. So this chapter is going to be very interesting. The first clue is these birds also called bottlenose. Bottlenose कितनी अच्छी विशेषता है इनकी, या फिर इन्हें ये भी कहते हैं सी पैरेट। सी पैरेट, ये दो क्वालिटी हैं इनकी। आर डिस्टिंग्विश्ड बाय देयर लार्ज ब्राइटली कलर्ड ट्रायंगुलर बीक्स। आप इनकी बीक्स देखोगे ना, ट्रायंगल शेप में आपको नजर आएगी। एंड दे कैन ईजली स्विम बाय यूजिंग देयर विंग्स टू स्ट्रोक अंडर वाटर ऑल्सो। सो व्हाट आर दीज बर्ड्स कॉल्ड? ये बर्ड है कौन भाई, और इसे हम क्या कहते हैं? फर्स्ट नंबर पे आप देखो, आपको ये ब्यूटीफुल फोटोग्राफ दिया हुआ है। अच्छा ये देखो, वाव, ट्रायंगुलर बीक भी दी हुई है आपको, और हम इसे कह भी रहे हैं सी पैरेट, और ये ब्राइट दिख भी रहा है आपको, ब्लैक एंड वाइट। सो व्हाट इज इट? दिस इज पफिन। PUFF मीन्स FFIN, पफिन। सो बहुत ही प्यारा पंछी है ये। Now moving to the second one. These long-tailed birds of the parrot family have sharp, curved beaks to crack the seeds and of course nuts also. Their strong, agile toes help them to grasp the things. They make loud screeches and squawks to communicate. तो ये कौन है भाई? आप फोटोग्राफ में देखो, आपको इनकी लॉन्ग टेल दिख रही है, कितनी प्यारी कलरफुल टेल है ये इसकी। और उसके बाद पैरेट फैमिली से हैं, वो तो ऑफ कोर्स पैरेट की तरह दिख रहे हैं। और इनकी कर्व्ड बीक्स है क्या? चेक करो, यस, बीक इसकी कर्व्ड है, ये देखो ऐसे है ना, कर्व होके। और ये कर्व बीक किस में हेल्प कर रही है? कोई भी नट होता है ना जिसको ये खाते हैं तो उसे क्रैक कर देते हैं। फिर आप देखो, क्या इनके टोस जो हैं वो ऐसे हैं कि जैसे ये डाल पे ये कहीं पे बैठे हैं तो उसे ग्रैस्प कर सकें, पकड़ सकें, होल्ड कर सकें। सो बिल्कुल है। आप ये देखो, ये टोस कैसे हैं इसके, आगे वाले दिख रहे हैं ना, पीछे दूसरे उस तरफ में। और सबसे बड़ी बात, कम्युनिकेट करने के लिए ना ये बहुत जोर से चिल्लाते हैं, क्वैक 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 क्वैक, मतलब बात करने की कोशिश करते हैं, स्क्रीच करती है इनकी वॉइस जो है। सो ये क्या है? That is macaw. So macaw is a very famous parrot family bird. M-A, macaw. Then C-A-W, macaw. Now moving to the third wonder birds. That is, these birds have longest wingspan of up to 11 feet. And they can glide through the ocean winds for hours without resting or flapping their wings even for once. कितनी अच्छी क्वालिटी है इस बर्ड की बेटा कि ओशियन पे घंटों तक ये उड़ते रहते हैं, ओशियन के सरफेस के ऊपर फ्लैप भी नहीं करते अपने विंग्स को, सीधे पूरा स्मूथली। इतने चौड़े इनके विंग्स होते हैं कि इनको फ्लैप करने की जरूरत नहीं पड़ती, बीच बीच में सीधे उड़ते रहेंगे, ग्लाइड करते रहेंगे। और मोस्ट ऑफ द टाइम ये घंटों रेस्ट भी नहीं करते हैं, उड़ लेते हैं। ये कौन है? पिक्चर में देखिए आप, ये ब्लैक एंड वाइट आपको नज़र आ रहा है ना, और ये ध्यान से देखो, ये वाले विंग्स, ये देख रहे हो,
ये हेल्प करते हैं ना ग्लाइड करने में ओशियन के ऊपर। ये है आपका एल्बेट्रोस, AL BAL BAT, BAT, then Ross, ROSS, albatross, okay, ALBATROSS. Now moving to the next one, fourth one की क्वालिटी दी हुई है, these long neck large birds are tall and live in the fresh water or wetlands also, swamp में भी रह लेते हैं, and they can be identified by their long legs. इन पंछियों की ना पाँव जो होते हैं बड़े लंबे से होते हैं, ब्राइट कलर के होते हैं फेदर इनके, हेड एंड प्रोमिनेंट बिल्स ऑल्सो। तो ये कौन है? पिक्चर में देखो ध्यान से, लॉन्ग लेग आपको दिख रहे हैं, देखो कितने लंबे हैं, फिर बीक भी देखो इनकी, नेक देखो कैसे आ रही है ऊपर से, और ब्राइट कलर है। तो इनको हम कहते हैं बेटा स्टॉर्क, STORK, स्टॉर्क। और इनकी खूबियत ही यही है बेटा, एक तो इनके पाँव इनके तो हैं खूबसूरत, लेकिन ये किसी भी तरीके के पानी में रह लेते हैं, मतलब कि फ्रेश वाटर में तो हैं ही, दलदली इलाकों में भी आपको ये मिल जाएंगे। Now moving to the fifth clue. These birds are famous for their nest. अगर आप देखोगे ना, इतना ब्यूटीफुल नेस्ट ये अपना बनाती हैं, और बहुत कहते हैं ना बारीकी से बेटा ये वीव करती हैं, एक एक छोटा तिनका लाके फिर उसे अच्छे से डिजाइनिंग देती हैं। ये जब तक ये सेटिस्फाइड ना हो जाए ना, ये उसको छोड़ती नहीं है, बहुत प्यार से बनाती हैं। दे मेक बाय लूपिंग एंड वीविंग स्ट्रैंड ऑफ ग्रास लाएंगी छोटा, फिर उसको बनाना शुरू करेंगी, ट्री की ब्रांचेस लाएंगी, फिर उसको प्यार से सिलना शुरू करेंगी, मतलब बहुत ही प्यारा। एंड दे आर द ओनली नोन बर्ड्स विद द एबिलिटी टू टाई द नोट्स। ऐसा कहा जाता है यही एक चिड़िया है बेटा जो नॉट बांध सकती है, गांठ बांध लेती है, तभी तो वो वीव कर लेती है ना प्रॉपर घास को, या जो आपकी पेड़ की ब्रांचेस होती हैं उनको। सो ये कौन है जो अपना स्किल्ड नेस्ट बनाती है? दैट इज योर वीवर बर्ड, क्योंकि वीव कर रही है ना। सो ये देखो कितनी प्यारी सी है, आपको छोटी सी नजर आएगी ये, दिस वन, दिस इज वीवर बर्ड। सो WEAVER, वीवर, एंड देन बर्ड, BIRD, वीवर बर्ड। Now moving to the sixth clue. These wading birds are characterized by their long legs, vertically bent neck, and short tails. They have comb-like serration that are used to preen feathers. आप ध्यान से देखो, आपको इनकी नेक जो है वो नज़र आ रही है कि वर्टिकली कर्व्ड हो रही है। यहाँ पे देखो ये वर्ड ऐसे ऐसे आई, फिर ऐसे घूम गई, ओके। फिर इनके लेग भी लॉन्ग है, देखो यहाँ पर, और टेल आप देखो, छोटी सी टेल आपको यहाँ पर नज़र आएगी, शॉर्ट टेल्स। सो इनके जो है ना, आप देखोगे ना ये फेदर्स ऐसे लगते हैं जैसे कॉम्ब करके किसी ने रखे हो, प्यार से चिपके हुए से नज़र आएंगे आपको। सो दिस इज आर विच लेफ्ट, दैट इज egret, EGRET, egret। सो ये आपके हैं वंडर बर्ड्स। सो आई होप you understand each and every bird's characteristics. Please do the revision carefully.